ये देखो यार, कोई भी गाड़ी चलाने का टाइम में ध्यान से चलाओ यार। देखो इस कुत्ते का क्या हालत है, कौन गाड़ी चला दिया उसको, मैं पानी पिला के भी उसको बचा नहीं पाया यार। कौन कर दिया ऐसा, कुछ मालूम नहीं हो रहा है। इसका ऊपर में देखो पूरा ब्लड निकल रहा है। देखो यार, कोई भी ऐसा काम मत करे, गाड़ी चलाने ध्यान से चलाओ प्लीज़ यार। एक जानवर के ऊपर में गाड़ी चलाने की यार शर्म नहीं है कैसा आदमी।